उसकी यादों का हर जाना अच्छा है, आखों में आसू भर जाना अच्छा है, अब जब उसको ही कोई परवा नहीं, अब उम्मीदों का मर जाना अच्छा है. यह माना प्यार था सच्चा हमारा, यह माना प्यार था सच्चा हमारा, हुआ फिर कम न क्यू शिक्वा हमारा, बनारस में रहा करते हैं जाना, बनारस में रहा करते हैं जाना, तभी है दिल बहुत भूला हमारा मैं यह कहने की जुरत नहीं करती कि बनारस मेरा शहर है पर एक वहम जरूर पाल सकती हूं कि आप सभी मेरे है विल्कुल विल्कुल मढिका बहुत अच्छी बात चंद लम हे मेरे हर पहर आपका एक को ना मेरा और घर आपका याद दिल से करोगे तो आ जाओंगी मैं तो मेहमान हूं ये शहर आपका मैं तो मेहमान हूं ये शहर आपका क्या कमाल सुन रहे हैं मैं नर्मदा के किनारे रहती हूं जबलपुर से हूं और नर्मदा के किनारे से यहाँ पर आई हूं और ये माना गया है कि नर्मदा जी शिव जी की बेटी है नरमदा जी शिव जी की बेटी हैं, और उस रिष्टे से नरमदा हमारी मा है, हम उनकी पूझा करते हैं, और इस रिष्टे से शिव हमारे नाना लगते हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने ननिहाल में खड़ी हूं, इसलिए आप से जादा प्रेम की उम्मीद करें एक बार जोरदार तालिया, बहुत अच्छे मड़ी का, क्या बात कही है आपने, क्या बात है, वाह क्या रहे हैं भाई साब कि क्या रिष्टा लगाया है जी, हमारा तो आप से दिल का रिष्टा है हाल दिल का छिपाना नहीं आएगा जब लड़कियों की तारीफ होती है, तो बहुत खुशी होती है हाल दिल का छिपाना नहीं आएगा कौन तुम सातराना नहीं गाएगा आज मुसकान की, तुमने तारीफ की अब मेरा मुसकुराना नहीं जाएगा अब मेरा मुसकुराना नहीं जाएगा और पंक्तियां पढ़ती हैं सुनिएगा बहुत आभार बिना सोचे ये कसमे तोड़ देना कलाई आसरे की मोड़ देना खुशी में आपकी अडचन बनू तो उसी पल आप मुझको छोड़ देना आप मुझको छोड़ देना देखें जितने भी लोग यहाँ वीडियो बना रहे हैं आपको यूट्यूब में वीडियो मिल जाएगा HD quality में लेकिन अगर आप मेरे साथ अभी शामिल नहीं होंगे तो मेरे हिस्सी की तालिया चली जाएगे फिल्कुल साहिए कोई भी राग अब जपना नहीं है कोई तेरे सिवा अपना नहीं है तुझे हर एक पल सोचा है मैंने तुझे हर एक पल सोचा है मैंने महज ये रात का सपना नहीं है एक बार पूरा समर्थन दे भाई बहुत अच्छी पंकियां इस तरह मंचों की वाचीक परंप्रा को इतने शेष्ट साहित से कोई सिंचित कर रहा है एक बार भरपूर तालिया दे बहुत अच्छा मणिका बहुत अच्छा पढ़ रही हैं वा और जीवन में जब आपको ना चुना जाए तब पढ़ती हूं सुनिएगा किसी के बीच का अंतर नहीं हूं मैं एक मन्जिल हूं एक अवसर नहीं हूं अच्छा लग रहा है तो खुल के ताली बजाईए इतना संकोच क्यों कर रहा है बहुत अच्छे मणिका किसी के बीच का अंतर नहीं हूं मैं एक मन्जिल हूं एक अवसर नहीं हूं किसी की प्रीत का प्रतिमान हूं पर किसी की राह का पथर नहीं हूं किसी की राह का पथर नहीं हूं बहुत अभारा बहुत अच्छे सुन रहे हैं पर समय के अपनी बाधिता है और इसलिए मैं एक छोटी सी गजल है वह आप तक पहुचाती हूं और मुझे कई लोगों ने उसके लिए यहां पर बोला भी तरिनेत्री यहां पर बैठे हैं और काफी लोग बैठे हैं उन्हों ने मुझे इस गजल के लिए कहा मैं आप तक पहुचाती हूं सुनिएगा अभी शेख भाई ने भी अच्छा अच्छा कि आप घरवालों की चिंता करेंगे ना तो जाद अच्छा रहेगा सुनिएगा कि उसकी आदों का हर जाना अच्छा है अब मुखर हुए हैं आद उसकी आदों वो कह रहे हैं पहले से हैं क्या बात है उसकी आदों का हर जाना अच्छा है आखों में आसू भर जाना अच्छा है अब जब उसको ही कोई परवा नहीं अब जब उसको ही कोई परवा नहीं अब उम्मीदों का मर जाना अच्छा है बहुत अच्छे मडिका बहुत और आज मुम्तास दीदी बता रही थी कि आज हग दे है उसके हवाले से पढ़ती हूँ कि तुम बिन जीवन पल भर भी आबाद नहीं हो सकता है तुम बिन जीवन पल भर भी आबाद नहीं हो सकता है तुम बिन दिल ये दिल ही है दिल शाद नहीं हो सकता है तुमसे मिलना दुनिया का सबसे सुन्दर है आलिंगन तुमसे बिच्छडन से बढ़कर अवसाद नहीं हो सकता है। बहुत अभार, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बढ़े। शहर के शोर में वीरानिया है। यहां तुम हो मगर तनहाया है। शहर के शोर में वीरानिया है। यहां तुम हो मगर तनहाया है। वहीं पे बैठके अरसा गुजारूं। वहीं पे बैठके अरसा गुजारूं। जहां तेरी मेरी परचाईया है। जहां तेरी मेरी परचाईया है। वहीं परचाईया है। मतलब इंसान एक नया कुर्ता क्या खरेद लेता है। पूरे दिन सदन में घूमता रहता है लोगों को दिखाने के लिए। लेकिन चलिए ठीक है। जोड़े से आया है। कोई बाता है। बिलकुल। पढ़े आप। एक अध्यक्ष लग रहे हैं और एक विधायक लग रहे है। उसी से रूठ कर उसको मनाना। उसी से रूठ कर उसको मनाना। दिलों की तो यही नादानिया है। बहुत अध्यक्ष रूठ कर उसको मनाना। क्या कमाल सुन रहे हैं आप। बहुत आभार बहुत शुक्रिया। किसी का शेर याद आ रहा है किस तरह दीवानगी तो और भी बढ़ जाएगी। इस तरह दीवानगी तो और भी बढ़ जाएगी। तुम्हारा नहीं करता मिलन का मन तुम्हारा मुझे ही क्यों भला बेता बियां है। नहीं करता मिलन का मन तुम्हारा मुझे ही क्यों भला बेता बियां है। कभी मा की हथेली चूम लेना। प्रेमिका की हथेली तो सब चूम सकते हैं। कभी मा की हथेली चूम कर देखिए। मेरा ये मानना है कि मा एक लौता एक ऐसा किरदार है जो हर एक व्यक्ति की भूमिका निभा सकती आपके जीवन में। और मा ही कलोता है कैसा किरदार है जिसकी भूमी का कोई नहीं निभा सकता। बहुत अच्छे है मारी का। हो भले तंग मगर दिल से दुआ देती है और नाराजगी बिन बोले जता लेती है। सुबह से माने मेरी और निहारा भी नहीं। सुबह से माने मेरी और निहारा भी नहीं शाम होते ही मा सीने से लगा लेती है बहुत अच्छे कभी मा की हथेली चूम लेना कभी मा की हथेली चूम लेना बड़ी मा की रही कुर्बानिया है कभी मा की हथेली चूम लेना बड़ी मा की रही कुर्बानिया है और अंतिम शेर पढ़ती हूं अधूरी महबद के नाम वागत जीवन में एक नएक बार सबको प्यार होता है उम्र के किसी ने किसी पढ़ाव पर जरूर प्यार होता है और दिल भी तूटता है जो लोग ये मानते हैं कि उन्हें कभी प्यार नहीं हुआ वो जूट कहते हैं सुनिएगा चलो एक दूसरे को भूल जाए चलो एक दूसरे को भूल जाए जहां में और भी बर्बादिया है बहुत अभार बहुत शुक्रिया मेरा वक्त हो गया है पर चार पंक्तिया आपके नाम क्या? हाँ पढ़े अच्छा ठीक है बिलकुल हलाकि मडिका जबाब यह पढ़ रही थी तो पंदरा बीस साल पुरानी मेरी भी फाइल खुल गए मुझे अपनी चार पंक्तिया याद आ गए तुम्हारी याद की आधी पुरानी पीर ले आई तुम्हारी याद की आधी पुरानी पीर ले आई तरो ताजा हुए जखमों की इक जागीर ले आई वही चेहरा वही शोखी वही बाते दिवाना पन नए इसे कैनवस में फिर वही तस्वीर ले आई पढ़े पढ़े इनका इतिहास नहीं है दरसल वो वर्तमान भी है पर कुछ फाइलें छुपा के रखनी पढ़ती हैं आप जिस गीत के लिए कह रहे थे तुम हस्ते हो के लिए कह रहे थे आप जी सुना देती हूं पुरे मन से सुनेंगे तब ही सुनाओंगी जब आप इस गीत को सुनेंगे तो आपको लगेगा कि आपका प्रेमी आपकी प्रेमी का कहीं बैठ कर मुस्कुरा रही है आप उनकी मुस्कुराहट को याद करेंगे गीत पढ़ती हूं सुनिएगा भाई साब ने आय है तो ऐसे का कि जैसे वो एक ही बंद मिना जाने कितने लोगों को याद कर लेंगे गीत की भूमिका में इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझको जीले नदियां अच्छी लगती है वावा कर लो मुझको जीले नदियां अच्छी लगती है उसको मेरी अखिया अच्छी लगती है इस खातिर भी हर दम खुश मैं रहती हूँ उसको मेरी खुशिया अच्छी लगती है तुम हसते हो तो लगता है हसता है संसार तुम्हें कैसे ना करते प्यार तुमको देखूं तो जीने की और लगन हो जाए तुमको देखूं तो मन मौजी और मगन हो जाए तुमको देखूं तो मन मौजी और मगन हो जाए तुम उतने पावन जितनी तुम उतने पावन जितनी पावन गंगा की धार तुम्हें कैसे ना करते प्यार तुम हसते हो तो लगता है हसता है संसार तुम्हें कैसे ना करते प्यार और उनकी मुस्कान को याद कीजिए तुमसे ही लब खिले उठते हैं जैसे कोई गुलशन तुमसे ही हर सास जुड़ी है और जुड़ी है धड़कन ये दुनिया मामूली सा दिन ये दुनिया दिन मामूली सा तुम लगते इतवार तुम्हें कैसे ना करते प्यार तुम हसते हो तो लगता है हसता है संसार तुम्हें कैसे ना करते प्यार और ये गीत का जो अगला बंध है ये confidence का बंध है इसे भी सुनियेगा अदब से प्यार करना जानती हूं जरा सा मैं सवरना जानती हूं किसी को चाहने का तौर है ये किसी को चाहने का तौर है ये हदों से भी गुजरना जानती हूं धरती अंबर सारा तुम जो कह दो तो मैं ना पूं धरती अंबर सारा तुम कह दो तो तुम पर अपना वारू तनमन सारा तुम कह दो तो तुम पर अपना वारू तनमन सारा तुम कह दो तो मैं कर डालू तुम पर जान निसार तुम्हें कैसे ना करते प्यार तुम हसते हो तो लगता है हसता है संसार तुम्हें कैसे ना करते प्यार और गीत का अंदिंबंद रखती हूं इसे भी सुनियेगा किसी का ना होना क्या होता है कि तुम ना हो तो इस जीवन का होना क्या होना है तुम को ना पाया तो सब कुछ पाकर भी खोना है मेरी छोटी सी दुनिया को मेरी छोटी सी दुनिया को तुम देते विस्तार तुम्हें कैसे ना करते प्यार तुम हसते हो तो लगता हे, हसता है संसार, तुम्हें कैसे ना करते प्यार। और होटो पर मुस्कान हमारे रहती है, हसने का कारण देती है ये दुनिया, हमको तुमसे मिलकर ऐसा लगता है, हमको तुम से मिलकर ऐसा लगता है कितना अपना पन देती है ये दुन्या